بالعالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف رحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رسول كريم رؤوف رحيم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ارشاد فرماتے ہیں من صلى علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا ادركته شفاعتي يوم القيامه میرے آقا مدینے والے مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس نے مجھ پر صبح کو 10 مرتبہ اور شام کو 10 مرتبہ درود پاک پڑھا تو بروز قیامت اس کو میری شفاعت نصیب ہوگی سبحان اللہ میرے عزیزوں آج آپ اس بات کی نیت کریں کہ اس حدیث پاک کی فضیلت پانے کے لیے اور اس کا جو انعام ہے شفاعت رسول کی صورت میں جو قیامت کے دن ملے گا تو آپ نیت کریے کہ انشاءاللہ روزانہ صبح کو روزانہ شام کو 10 مرتبہ درود پاک پڑھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ عز و جل آئیے نہایتی محبت کے ساتھ دل لگا کر گنبد خضرا کا پردور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر آنکھوں کو بند کر کے سروں کو جھکا کر نہایت ہی تعظیم و ادب کے ساتھ اپنے رحمت والے آقا کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں اللہم صل علی سجدنا و شفیعنا و کریمنا و نبینا مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ بارک وسلم حضرین محترم ہفتہ واری درس تفسیر قرآن عظیم کا سلسلہ ہے اور سورۃ البقرہ کی تفسیر چل رہی ہے آج ہم تفسیر عرض کریں گے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 30 سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَ سب سے پہلے آپ اس کا ترجمہ سن لیں اس کے بعد اس کی تفسیر میں عرض کرتا ہوں وَإِذْ اور جب قَالَ رَبُّكَ تمہارے رب نے فرمایا لِلْمَلَائِكَ فرشتوں سے ملائکہ کہتے ہیں فرشتوں کو کیا فرمایا اِنِّي جَاعِلٌ بے شک میں بنانے والا ہوں فِي الْأَرْضِ زمین میں خَلِیفَةً خلیفہ یعنی اللہ تعالیٰ نے ملائکہ سے یہ بات فرمائی میرے فرشتوں میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں قالو تو فرشتوں نے عرض کیا اَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا اے میرے رب کیا تو بنائے گا اس زمین میں ایسے کو خلیفہ جو زمین میں فساد برپا کرے وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ اور خون ریزی کرے یعنی خون بہائے قتل و غارت گری کرے وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ حالانکہ ہم تو تیری تجھے سراہتے ہوئے تیری حمد کرتے ہوئے تیری تسبیح پڑھتے ہیں وَنُقَدِّسُ لَكَ اور ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں قَالَ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو سبحان اللہ یہ آیت نمبر 30 کا ترجمہ تھا جو آپ نے سنا سب سے پہلے میں عرض یہ کر دوں کہ یہاں سے
इस आयत करीमा से अल्लाह ताला ने तख्लीक़े आदम का जिक्र किया है। आप सबको ये बात पता है कि कायनात का सबसे पहला इंसान जिस जगह से इंसानियत का वजूद हुआ वो तमाम इंसानों के बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है। तो इस आयत करीमा में तख्लीक़ आदम का जिक्र अल्लाह ताला ने फरमाया है। इसके बाद आगे वाली आयात में कई आयात में जो है ना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का तस्करा और फरिश्तों का जिक्र फरमाया है। मुख्तसर तौर पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का हम वाक़या सुन लेते हैं ताकि चूँकि ये बातें फिर आगे भी आएंगी तो आपके जहन में रहेगी तो इंशाल्लाह आपको ज़्यादा मालूमात होगी। तख्लीक आदम का मुख्तसर खुलासा ये है कि जब कोई इंसान इस दुनिया में वजूद में ना आया था तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले फरिश्तों से बतौर मशवरा फरमाया। चूँकि आदम अलैहिस्सलाम बल्कि इंसानों के बाद पहले फरिश्ते पैदा हो चुके थे और जिन्नात भी पैदा हो चुके थे। जिन्नात और फरिश्तों की पैदाइश के बाद इंसानों को पैदा किया गया। तो जब अल्लाह ने चाहा कि अब मैं अपना खलीफा बनाऊं, इंसान पैदा करूं, तो अल्लाह ने बतौर मशवरा फरिश्तों से फरमाया। क्या फरमाया कि मैं ज़मीन में अपना एक खलीफा बनाने वाला हूं, अपना एक नाइब बनाने वाला हूं। तो उस पर फरिश्तों ने अर्ज़ की कि ऐ मेरे अल्लाह, क्या तू ज़मीन में उसको नाइब बनाएगा जो इस ज़मीन में फसाद फैलाए और खून बहाए, हालांकि हम हर वक्त तेरी तस्बीह करते हैं, यानी तेरी खिलाफत के मुस्तहिक हम हैं, चूँकि हम तेरी इबादत करते हैं, तेरा जिक्र करते हैं, तेरे तस्बीह बयान करते हैं, और जिनको तू खलीफा बनाएगा तो उनकी औलादें तो खुरेज़ करेंगी, खून बहाएंगी, कतरो गारत गरी करेंगी, गुनाह करेंगी। तो तेरी खिलाफत के लिए फरिश्ते अर्ज़ करना चाहते थे कि मौला तेरा खलीफा वो होना चाहिए जो इबादत गुजार हो, परहेजगार हो, तेरा जिक्र करने वाला हो, तेरी तस्बीह पढ़ने वाला हो। तो हम ज़्यादा गोयक वही कहना चाहते थे कि मालिक हम खिलाफत के ज़्यादा हकदार हैं। तो फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि मेरे फरिश्तों, जो मुझे मालूम है वो तुम्हें पता नहीं है कि इसमें मेरी हिकमत क्या है, आदम को खलीफा बनाने में हिकमत क्या है तुम्हें नहीं मालूम है। फिर अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की और उसके बाद उन्हें तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए, यानी तमाम चीज़ों से मुराद ये है कि कायनात में जो भी चीज़ें थी, मिसाल के तौर पर ये पंखा चल रहा है, ये पंखा है, ये किस काम में आता है, ये किताब है, ये किस लिए आती है, ये घर है, ये किस लिए है, ये दरख्त है, ये खाने पीने की चीज़ें, कायनात में जो भी चीज़ें अल्लाह ने पैदा किया या पैदा करना था, उन तमाम चीज़ों को जो है ना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले फरिश्तों के सामने पेश किया, कहा चलो बताओ ये सारी चीज़ें, मसलन गिलास है, घड़ी है, किताब है, कापी है, कपड़ा है, चटाई है, वगैरह वगैरह सारी चीज़ें, कहा चलो बताओ ये क्या है। अब फरिश्तों को तो पता नहीं था, अल्लाह ताला ने कायनात की तमाम अशिया को, इसी इसमें खाने पीने की चीज़ें भी थी, गोश्त थी, दान है, चावल है, गेहूँ है, दीगर चीज़ें पेश किया, कहा बताओ ये क्या है। अब फरिश्तों को पता नहीं, जब फरिश्तों को पता नहीं तो उन्होंने कहा मालिक मुझे नहीं पता, हमें इसका इल्म नहीं कि ये क्या है, किस काम में आती है। फिर इन्हीं तमाम चीज़ों को जिसके नाम फरिश्ते ना बता सके अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया और कहा कि ऐ आदम अब तुम बताओ ये क्या है। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तमाम चीज़ों के नाम दिखा दिए और उन्होंने फौरन बताना शुरू कर दिया, मालिक ये फला चीज़ है, ये इस काम में आती है, ये फला चीज़ है, ये इस काम में आती है। जैसे आप दवाइयाँ रखते हैं ना, तो अलग अलग किस्म के मर्जों की दवाइयाँ होती हैं, तो अगर हमारे सामने मुख्तलिफ किस्म के दवाइयाँ रख दें, कहें आप बताएं हजरत ये किस काम में आती है, किस काम में, इतना ही बता सकते हैं साहब ये दवाई है, किस काम में है हम नहीं बता सकते, हमें पता नहीं, लेकिन आपको पूछे हाँ ये दर्द की है तो ये सर दर्द की है, ये बुखार की वगैरह वगैरह। तो फरिश्तों को पता नहीं था, वो नहीं बता सके। हजरत आदम को अल्लाह ने सिखा दिया, फटाफट बताना शुरू कर दिया। तब फरिश्तों ने कहा कि मालिक इसमें जो तेरा राज है, जो तेरी हिकमत है, वो तू ही जानता है, हमें इस पर पता नहीं है।
फिर अल्लाह ताला ने उन तमाम चीजों को फरिश्तों के सामने पेश करके फरमाया कि अगर तुम इस बात में सच्चे हो कि तुम ही खिलाफत के मुस्तहिक हो तो बताओ इन चीजों के नाम। तो फरिश्तों ने यह सुनकर अर्ज की कि अल्लाह हमें तो सिर्फ इतना ही इल्म है जितना तूने हमें सिखाया, सारी इल्म हिकमत तो तेरे पास है। फिर अल्लाह ताला ने उन तमाम चीजों को हजरत आदम के सामने पेश किया और फरमाया कि आदम तुम इन्हें इन तमाम चीजों के नाम बता दो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें उन तमाम चीजों के नाम बताए तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि मेरे फरिश्तों क्या मैंने तुम्हें ना कहा था कि मैं आसमानों और जमीनों की तमाम छुपी हुई चीजें जानता हूँ और मैं तुम्हारी जाहिरी और पोशीदा बातों को भी जानता हूँ। मैं जो जानता हूँ इन्नी आलम मा ला तालमून, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते हो। और यकीनन अल्लाह ताला की लाखों करोड़ों मखलूकात हैं। हम समझते हैं कि ये चीज़ें फालतू पैदा की गई हैं, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है। अल्लाह ताला को उन चीज़ों के पैदा करने में उसकी हिकमत क्या है ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। तो अब जो है रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, इन्नी जाइलुन, फरमाया बेशक मैं बनाने वाला हूँ खलीफतन, खलीफा। खलीफा किसको कहते हैं? तो खलीफा कहते हैं कि जो अहकामात और कवानीन जारी करने और दीगर इख्तियारात में असल का नायब होता है उसको खलीफा कहते हैं। जैसे आप बताएं खुलफाए राशिदीन हैं, हमारे आका अलैहिस्सलाम के बाद सैयदना सिद्दीक अकबर सबसे पहले खलीफा, फारूक आजम उसके बाद खलीफा। तो खलीफा क्या कहते हैं, किसे कहते हैं कि जो अहकामात को जारी करने में दीगर इख्तियारात में असल का नायब होता है उसी को खलीफा कहते हैं। जैसे हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर खलीफा हुज़ूर के हैं, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के जो अहकामात थे, हुज़ूर की जो शरीयत थी उसको जारी करने के लिए आप खलीफा बने, तो उसी को खलीफा कहते हैं जो असल की जगह पर बैठ करके असल का काम करता है उसको खलीफा कहा जाता है। तो अब अगरचे तमाम अम्बिया करम अल्लाह ताला के खलीफा हैं, क्योंकि जितने पैगम्बर आए सबों ने अल्लाह ताला के अहकामात को उसके कवानीन को इस दुनिया में नाफिज और जारी किया, इस लिहाज से तमाम पैगम्बर अल्लाह के खलीफा हैं। लेकिन यहाँ खलीफा से खास मुराद हैं वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं, और फरिश्तों को हजरत आदम की खिलाफत की खबर इसलिए अता की कि वो उनके खलीफा बनाए जाने की हिकमत दरियाफ्त करें और उन पर खलीफा की अजमत व शान जाहिर हो कि उनको पैदाइश से पहले ही खलीफा का लकब अता कर दिया गया और आसमान वालों को उनकी पैदाइश की बशारत दी गई। हालांकि अल्लाह ताला तो खालिक और मालिक है, उसको न किसी की पूछने की जरूरत है न किसी के सामने बयान करने की जरूरत है, लेकिन फिर भी अल्लाह ने अपनी शान करीमी से बतौर मशवरा फरिश्तों से फरमाया, हजरत आदम की तखलीक से पहले की फरिश्तों मैं अपना खलीफा बनाऊंगा जमीन में। तो दर हकीकत अल्लाह ताला का ये बयान फरमाना फरिश्तों के सामने इसलिए था ताकि फरिश्ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम की अजमत और शान जाहिर करना था कि जो हस्ती इतनी मुअज्जम है कि अभी उसकी तखलीक ना हुई पहले ही उसकी अजमत फरिश्तों के दिल में बैठा दी गई कि जो मेरा खलीफा होगा वो इंतहाई अजीम शान होगा, ये खबर दे दी गई। और याद रहे कि अल्लाह ताला इससे पाक है उसको किसी से मशवरा की हाजत हो। अलबत्ता यहाँ खलीफा बनाने की खबर फरिश्तों को जाहिरी तौर पर मशवरा के अंदाज में दी गई, इससे इशारतन मालूम होता है कि कोई अहम काम करने से पहले अपनी मातहत अफराद से मशवरा कर लिया जाए ताकि उस काम से मुतालिक उनके जहन में कोई खलिश हो तो उसका इजाला हो जाए या कोई ऐसी मुफीद राय मिल जाए जिससे वो काम बेहतर अंदाज में हो सके। अल्लाह ताला ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम को भी सहाबे कराम से मशवरा करने का हुक्म दिया, जबकि अल्लाह के रसूल सलाम की अक्ल सबसे ज्यादा है, हुजूर जो फैसला कर दे कभी खता नहीं हो सकता है, लेकिन फिर भी अल्लाह ने हुक्म दिया वशाविरहु फिल अम्र, ए मेरे महबूब तुम अपने कामों में अपने सहाबा से मशवरा कर लिया करो, उन कामों में मशवरा लेते रहा करो। अब मशवरा की जो हिकमत है ना उसको हदीस पाक में हजरत अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने इस्तिखारा किया वह नामुराद नहीं होगा और जिसने मशवरा किया वो नादिम नहीं होगा और जिसने मियाना रवि इख्तियार की वो कंगाल नहीं होगा। अब सवाल यह है कि अल्लाह ताला ने बतौर मशवरा फरिश्तों से ये बात क्यों फरमाई, तो उसका जवाब यह है कि देखें
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन में अपना खलीफा बना रहा हूँ बतौर मशवरा के, दर हकीकत इसमें उम्मत बंदों के लिए तालीम है। बंदों के लिए तालीम ये है कि मेरे बंदों, अल्लाह ताला तो मशवरा से बेनियाज है, उसको कोई हाजत नहीं है, लेकिन फिर भी एक अहम काम करना चाहता है, अपना खलीफा बनाना चाहता है, तो फरिश्तों से मशवरा फरमाता है कि मेरे फरिश्तों मैं ऐसा करने जा रहा हूँ, तो मेरे बंदों तुम्हारी अकल भी नाकिस है, काबिल नहीं, और तुम्हें तो मशवरा की ज़्यादा हाजत है, हो सकता है तुम गलती कर जाओ। तो तुम्हारे लिए तालीम ये है कि अल्लाह ताला ने जब मशवरा किया तो गोया कि अल्लाह ताला कि सुन्नत हो गई कि बंदे भी जब कोई काम करे, अहम काम, अपने मातहत अफराद से मशवरा जरूर कर लिया करे। जैसे कि घरेलू कोई काम करना हो तो घर के जो अफराद हैं उनसे मशवरा करना चाहिए, और ये मशवरा करना हमारे आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। और हुजूर ने फरमाया मशवरा करने से खैर ही होगा, इंसान कभी नादिम और शर्मिंदा नहीं होगा। तो इस कुरान की इस तालीम से पता चला और हुजूर सलाम की खुद पाकीजा सुन्नत और जिंदगी हमें यही बताती है हमें अहम उमूर में मशवरा जरूर करना चाहिए और सुन्नत समझकर करना चाहिए। उसके बाद जो इसमें एक लफ्ज आया कि जब अल्लाह ने कहा फरिश्तों में अपना खलीफा बनाऊंगा, तो फरिश्तों ने क्या कहा, अतजअलु फीहा मन युफसिदु फीहा वयस्फिकु दिमा, ऐ मेरे मालिक क्या तू ऐसे को खलीफा बनाएगा जो जमीन में फसाद पैदा करे और खूनरेजी करें। तो फरिश्तों ने जो ये कहा कि क्या तू ऐसे को खलीफा बनाएगा जो ज़मीन में फसाद करे, इस कलाम से फरिश्तों का मकसद एतराज़ करना नहीं था कि फरिश्ते अल्लाह ताला की बारगाह में उसके अमल पर एतराज़ कर रहे थे, नहीं, क्योंकि फरिश्तों से मुतसव्विर नहीं, अल्लाह की ज़ात पर या अल्लाह के हुक्म पर एतराज़ करना कुफ्र है, याद रखना, और फरिश्ते इनसे पाक हैं, फरिश्ते नूरी मखलूक है, मासूम है, वो न कभी कुफ्र करते हैं, न शिर्क करते, न कोई गुनाह करते हैं, फरिश्ते इससे पाक हैं। अल्लाह की ज़ात पर एतराज़ करना उसके किसी हुक्म पर, माज़ अल्लाह जैसे किसी ने कह दिया कि ना जाने अल्लाह ने ये हुक्म क्यों दे दिया, क्यों दे दिया अल्लाह ने ये हुक्म, ये इस तरह कहना या अकीदा रखना ये कुफ्र है, और फरिश्ते कुफ्र से, गुनाहों से पाक है। तो जो फरिश्तों ने ये बात कही कि मालिक तू क्या ऐसे को खलीफा बनाएगा जो फसाद करे, तो ये उनका कहना एतराज़ के तौर पर नहीं था कि अल्लाह की ज़ात पर या उसके हुक्म पर एतराज़ कर रहे थे, उसके कलाम पर एतराज़ कर रहे थे, ना, बल्कि दर हकीकत बात ये थी कि इस कलाम से अपने ताज्जुब का इजहार और खलीफा बनाने की हिकमत दरियाफ्त करना चाहते थे। फरिश्ते ये जानना चाहते थे कि मालिक हम जो फरिश्ते हैं तेरी ही मखलूक हैं, हम दिनों रात तेरी इबादत करते हैं, और जिसको तू खलीफा बनाएगा वो तो फसाद बर्पा करेगा, खुरेजी करेगा, उसकी औलादें होंगी, मुराद उसकी औलादें होंगी, तो तेरे खिलाफत का हकदार तो वही होगा जो तेरे बाद गुजार बंदा होगा। इसमें राज क्या है कि तू हमें छोड़ करके उसको खलीफा बना रहा है जिसकी औलादे फसाद बर्पा करे। दरहकीकत फरिश्ते ये जानना चाहते थे अल्लाह ताला से, और अल्लाह ताला ने इसीलिए फरमाया, उनसे मशवरा किया ताकि इनके दिमाग में, इनके जहन में कोई खलिश हो तो वो दूर हो जाए और उसकी हिकमत इनको मालूम हो जाए। तो उनका मकसद एतराज़ करना ना था, बल्कि खलीफा बनाए जाने की हिकमत जो है ना ये मालूम करना था, इसलिए उन्होंने ये सवाल किया। और इंसानों की तरफ फसाद फैलाने की जो उन्होंने नस्बत की, तो इस फसाद का इल्म उन्हें कैसे हो गया? अभी तो हजरत आदम पैदा ना हुए, फरिश्तों को कैसे पता चला कि जिसको खलीफा बनाएगा अल्लाह ताला इसकी औलादें होंगी, ये जमीन में फसाद बर्पा करेंगे, ये तो बहुत बाद में होना था, फरिश्तों को कैसे मालूम पड़ा? सवाल है ना, फरिश्तों को कैसे पता चला? या तो एक ही सूरत है, या तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को इल्म गैब दिया। कोई भी सवाल करे जो गैब की मुनकिर है ना, गैब की मुनकिर है, मानते नहीं गैब अंबिया कराम को, जबकि अंबिया कराम फरिश्तों से अफजल है, तो या तो उनको इल्म गैब अल्लाह ने दिया है, वो गैब जानते हैं कि उनको पता था कि आइंदा आने वाले ज़माने में ये खलीफा होंगे, इनकी औलादें होंगी, तो कतर गारत गरी फसाद करेंगी, इस वजह से उन्होंने कहा। या तो फिर उन्होंने क्या किया कि सराहत के साथ अल्लाह ताला की तरफ से उन्होंने लोहे महफूज में ये मतलब ताकत दी कि उन्होंने लोहे महफूज में देख लिया फरिश्तों ने, क्योंकि लोहे महफूज में सब कुछ लिखा हुआ है, आदम पैदा होंगे, उनकी औलादें होंगी, कौन क्या करेगा, फसाद
साथ खुनेजी करेगा, सब वहाँ लिखा हुआ है। तो फरिश्तों को अल्लाह ने यह ताकत दी, उन्होंने लोहे महफूज पर देख लिया ये जो खलीफा बन रहे हैं इनकी जो औलादे होगी वो फसाद बर्पा करेगी। तो उन्होंने कहा, या तो फिर उन्होंने एक काम ये किया कि चूंकि इस रुए जमीन पर हजरत आदम से पहले जिन्नात आबाद थे, जिन्नात आग से पैदा किए गए हैं, तो जिन्नात क्या करते थे, जिन्नात फसाद करते थे, खूनरेजी करते थे, कत्लो गारत गरी करते थे, लड़ाई करते थे। तो फरिश्तों ने जिन्नात पर कयास किया कि जिस तरह जिन्नात ये अमल किया करते थे इसी तरह इंसान पैदा होंगे तो इंसान भी वही काम करेंगे, फसाद करेंगे, खूनरेजी करेंगे। तो इस बिना पर उन्होंने फरिश्तों ने अल्लाह ताला से कहा कि मालिक क्या तू जमीन में ऐसे को खलीफा बनाएगा जो जमीन में फसाद करे। तो फरिश्ते तो नूरी मखलूक हैं, गुनाहों से मासूम हैं, अल्लाह ताला के मुअज्जज मुकर्रम बंदे हैं, खाने पीने से मर्द औरत होने से पाक है, वो न मर्द है न औरत है, न खाते हैं न पीते, वो एक लतीफ मखलूक है, नूरी मखलूक है और कभी कोई गुनाह नहीं करते। उसके बाद जब उन्होंने हिकमत जानना चाहिए तो अल्लाह रब्बुल जब उन्होंने ये सवाल किया कि मालिक तू ऐसे को खलीफा बनाएगा तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, इन्नी आलमो माला तालमुन, बेशक मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते हो, क्योंकि खलीफा बनाने में मेरी हिकमतें तुम पर जाहिर नहीं है। उस वक़्त फरिश्तों को पता नहीं थी कि खलीफा बनाने में हिकमत क्या है। बात यह है कि उन्हें इंसानों में अंबिया भी होंगे, औलिया भी होंगे, उलमा भी होंगे और ये हजरात इल्मी और अमल दोनों फजीलतों के जामे होंगे, जामे होंगे। अल्लाह ताला की हिकमत ये थी कि खलीफा बनाएं ताकि खलीफा के औलाद में हमारे पैगंबर पैदा हों, हमारे औलिया पैदा हों, हमारे उलमा पैदा हों, इबादत गुजार बंदे पैदा हों, ताकि हमारी रूह ज़मीन पर अदल इंसाफ कायम करे और हमारी इबादत करे। अल्लाह ताला की हिकमत थी और जो हिकमत को फरिश्ते जानते नहीं थे। उसके बाद अब देखें कि मलाइका और जिन्नात ये हजरत आदम से पहले पैदा किए गए। तो जब अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान को पैदा फरमाया तो मलाइका और जिन्नात भी पैदा किए गए। उसी वक़्त जब ज़मीन व आसमान को पैदा किया तो अल्लाह ने मलाइका को भी और जिन्नात को पैदा किए गए। मलाइका को आसमान में ठहराया और जिन्नात को ज़मीन में बसाया, दोनों की जगह अलग अलग, मलाइका को आसमान में और जिन्नात को ज़मीन में। जिन्नात का बाप जिसका उसका नाम जान था, जिसका जिक्र कुरान में आया है, जान था उसका बाप, जैसे इंसानों के बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं, तो जिन्नातों के जो बाप था ना उसका नाम जान था, जिस तरह इंसानों के बाप आदम अलैहिस्सलाम हैं। और जान को ऐसी आग के शोले से पैदा किया गया जिसमें धुआं नहीं, उसे जमीन में ठहरने का हुक्म हुआ, फिर उसकी नस्ल भी चली, जिस तरह इंसानों की नस्ल चलती है इसी तरह जिन्नातों की भी। इंसान जिस तरह खाते पीते ख्वाहिशात रखते हैं, जिन्नातों का मामला ऐसे ही है, बस फर्क यह है कि इंसान मिट्टी से पैदा किया गया है, जिन्नात आग से पैदा किए गए हैं। और दूसरा फर्क यह कि इंसान को अल्लाह ने इख्तियार नहीं दिया कि जो चाहे शक्ल इख्तियार कर जाए, जबकि जिन्नातों को अल्लाह ने ये इख्तियार दिया है, कुदरत दिया है कि जो चाहे जब चाहे जो शक्ल चाहे इख्तियार कर ले। ये अल्लाह ने उनको ताकत और कुव्वत दी है। लेकिन बहरहाल वो शादी ब्याह करते हैं और सारे मामला उनके इंसानों की तरह होते हैं। ये मामला हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक के 60,000 बरस पहले का है, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के 60,000 बरस पहले का है कि ज़मीन पर बहुत तवील अरसा तक जिन्नात आबाद रहे। तकरीबन 70,000 बरस इस रूए ज़मीन पर जिन्नात कायम रहे, 70,000 बरस तक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक के 60,000 बरस पहले के बाद। फिर उनमें हसद और बगावत फैली, कत्ल गारत गरी करने लगे उनकी तरफ। फिर अल्लाह ने फरिश्तों को भेजा जिनका अमीर इबलीस था, उस वक़्त उसका नाम इबलीस नहीं था, अज़ाज़ील था, उनमें तमाम फरिश्तों में सबसे ज़्यादा इल्म रखता था। रूहुल बयान ने लिखा हुआ है ये सारी मालूमात कि जब वो इस रुए ज़मीन पर जिन्नात आबाद थे तो इंसानों की बनस्बत जिन्नात में शरीर ज़्यादा होते हैं, यानी गुनाहगार ज़्यादा होते हैं। तो उन्होंने फितना किया, फसाद किया इस ज़मीन पर, अल्लाह ताला के हकाम नाफिस करने के बजाय कत्ल गारत गरी उन्होंने करना शुरू कर दिया। तो अल्लाह ताला ने उनको भगाने के लिए
फरिश्तों को भेजा और फरिश्तों का सरदार जो था इबलीस, उस वक्त इबलीस नहीं था, अजाजील था, इबादत गुजार था, परहेजगार था और इल्म भी ज्यादा रखता था, तो उसका फरिश्तों का अमीर बना करके भेजा गया। तो जमीन पर उतरते ही जिन्नात को शिकस्त दी और उन्हें जमीन से निकाल कर दरियाओं गारों में भगा दिया और खुद वहीं रहने सहने लगे। उसके बाद इबलीस को जमीन और आसमान ने दुनिया की सल्तनत दी गई। यानी इबलीस का जो मकाम था अल्लाह की बारगाह में, इसके मरदूद होने से पहले बहुत बड़ा मकाम था, बहुत बड़ा मकाम था। इसको तो तकब्बुर हसद ने बर्बाद करके रख दिया, वरना इबलीस का जो मकाम था फरिश्तों से बड़ा था अल्लाह की बारगाह में। अल्लाह ताला ने इसको पूरे रूए जमीन की बादशाहत दी, आसमानी दुनिया की हुकूमत अल्लाह ने अता फरमाई और जन्नत का खजाना भी इसके सुपुर्द कर दिया। खजानची था जन्नत का, फरिश्तों को पढ़ाता भी था, मुअल्लिमुल मलकूत भी था। उसके रोज दो जबरजद के पर थे, इस वजह से कभी जमीन पर इबादत करता और कभी अपने पैरों से उड़ करके आसमान पर चला जाता और कभी जन्नत में चला जाता। इस वजह से उसे तकब्बुर लायक हुआ। तकब्बुर इंसान को तबाह कर देता है और अपने दिल में कहने लगा कि मुझे अल्लाह ने ये बादशाही इसीलिए दी है कि मुझसे ज्यादा मलाइका में कोई मुकर्रम ही नहीं है, सबसे ज्यादा मैं इज्जतदार हूँ अल्लाह की बारगाह में, इसलिए अल्लाह ने ये बादशाही, ये मकाम दिया, ये कमाल हमें अता फरमाया। उसके दिल में तकब्बुर पैदा हुआ, अपने आप को सबसे बेहतर समझने लगा कि मैं सबसे मुअज्जम हूँ और फरिश्तों को जलील और हकीर समझने लगा। और तकब्बुर कहती है उसी चीज को कि इंसान अपने आप को अच्छा समझे और दूसरे को जलील समझे, इसको तकब्बुर कहते हैं। तफसीरुल बयान में है, हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने आदम को, आदम की मिट्टी को अपने हाथ से खमीर किया, अपने हाथ से बनाया, अल्लाह ने अपने दस्ते कुदरत से बनाया। आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी का खमीर जो तैयार करना था, तो फरमाया अल्लाह ताला फरमाता कि मैंने आदम की मिट्टी को अपने हाथ से खमीर किया, फिर उसे 40 साल तक छोड़े रखा। खमीर करने के बाद कोई जैसे घर वगैरह बनाते हैं तो पहले मिट्टी को पानी के साथ अच्छी तरह गूंथा जाता है, ठीक है, ताकि पानी मिट्टी आपस में मिक्स हो जाए। तो फरमाया कि 40 साल तक छोड़े रखा, इस अरसा 40 साल का एक दिन दुनियावी सालों के 1000 साल के बराबर था। दुनियावी साल का वहां एक दिन और दुनिया के साल का इतबार करें तो 1000 साल, यानी गोया कि 40,000 बरस तक दुनियावी सालों के इतबार से आदम अलैहिस्सलाम का खमीर तैयार करने के बाद अल्लाह ताला ने छोड़े रखा। फिर उसे 40 साल, फिर उसे यहाँ तक कि वो खुश्क होकर सलसाल हो गया। सलसाल उस मिट्टी को कहते हैं जो नहायत खुश्क, ठेकरी की तरह बचे, जैसे कि आप देखें ना मिट्टी को अच्छी तरह पानी के साथ गूंद करके और बना करके उसको जब सुखा देंगे ना तो खनखनाने लगती है, बजने लगती है, जब आप कोई लकड़ी मारें तो उसमें आवाज पैदा होती है, ठीक है ना, तो उसको कहते हैं सलसाल। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि खुलिकल इंसान मिन सलसालिन कल फखार, इंसान को पैदा किया गया वो सूरह रहमान में फरमाया कि उस बजती हुई मिट्टी से, इस तरह ठेकरी से पैदा किया गया। और खुलिकल जानना बिमार जिम मिनार, और जिन्नात को बेधुएं वाली आग से अल्लाह ने पैदा किया। फिर उस मिट्टी पर, अब जिस मिट्टी को हजरत आदम का खमीर बनाया गया, हजरत आदम का मुजस्मा बनाना था, उसमें रूह डालना था, ये सब बाद में होना था, अभी अभी उनका जो असल मादा था खमीर जिससे उनका मुजस्मा बनना था, उनका जिस्म पूरा सर से लेकर पांव तक बनना था, अभी वो तो एक मिट्टी के शक्ल में गूंद करके उसको खुश्क कर दिया गया है, उसको खुश किया गया। अब वो उस पर 39 साल गम की बारिश बरसाया जाता रहा, 39 साल किसकी बारिश, गमों की बारिश, दुखों की बारिश, मुसीबतों की बारिश बरसाया। और उसके बाद सिर्फ एक साल राहत और सुरूर की बारिश बरसाई अल्लाह ताला ने उस पर, उस खमीर आदम पर 39 साल गम की बारिश होती रही और एक साल खुशी की बारिश हुई। इसी वजह से बनी आदम की जिंदगी में गम और तकलीफ ज्यादा हैं और राहत और सुरूर कम है। और आप किसी की भी जिंदगी देख ले, कितना भी बड़ा आदमी हो उसकी जिंदगी में गम ज्यादा है, खुशी कम है, क्योंकि ये इब्तिदा ही सी है कि गमों की बारिश हजरत आदम की खमीर पर ज्यादा 39 दिन में थे, इसलिए गम ज्यादा है और सुरूर कम है। फिर क्या हुआ कि
मलाइका जब उनका खमीर तैयार कर दिया तो मलाइका उनके पास से गुजरे, उनकी अच्छी सूरत। अब अल्लाह ताला ने उस मिट्टी को जो है ना हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पूरा जिस्म बना दिया, सर से लेकर पांव तक, उनके हाथ पैर आजाद, चेहरा सब कुछ बनाया। और चेहरे को तो अल्लाह ने अपने खास दस्ते कुदरत से बनाया, इसी वजह से हुक्म दिया गया कि चेहरा इंसान के पूरे वजूद में सबसे मुअज्जम होता है, चेहरे पर नहीं मारना चाहिए। कि ये अल्लाह ताला ने खास अपनी दस्ते कुदरत से बनाया है इंसान का चेहरा। तो जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम की शक्ल सूरत को बना दिया, अब फरिश्ते उनके पास से गुजरते तो उनकी अच्छी सूरत और बुलंद कामत देख करके ताज्जुब करते, क्योंकि उनका कद 500 गज था, इतना लंबा कद था। जब अल्लाह ने बनाया था हजरत आदम को 500 गज खड़ा कर दे तो पता नहीं कहाँ पहुंचे आसमान में। और इससे कबल फरिश्तों ने इस जैसी शक्ल वाली मखलूक कभी देखा ना था। अब इंसान कोई अजीब चीज देखता ताज्जुब तो होता है, फरिश्तों ने कभी ऐसा देखा ही नहीं था कि ऐसा कोई वजूद था, कोई शक्ल सूरत पहली बार देख रहे तो ताज्जुब होता कि कैसा है, किस तरह अल्लाह ने बनाया है। एक रोज इबलीस का गुजर भी उधर से हुआ, जहां हजरत आदम सलाम का गोया कि हम पुतला कह ले, उनका मुजस्समा, उनका वजूद, अभी रूह नहीं डाली, अभी सिर्फ जो है ना सर से पांव तक उसी मिट्टी से इनका पूरा वजूद बना है। फरिश्ते देख करके ताज्जुब करते, इबलीस भी उधर से गुजरा और उसको तकब्बुर तो पहले से हो गया था कि मैं तो फरिश्तों से आला हूँ, मुझे अल्लाह ने बादशाही दी है। उसने क्या किया कि इबलीस ने देखा कि हजरत आदम सलाम की शक्ल सूरत देखी तो कहने लगा कि ये किस वजह से पैदा हुआ है, अपना हाथ तो उनके जिस्म पर मारा तो खोखला मालूम हुआ, जैसे आप देखें मिटका वगैरह रहता है, आप उसको मारेंगे तो उसमें खोखला मालूम होता, क्योंकि उनका अंदर का जिस्म तो खाली था। तो एक बजने लगा, तो कहने लगा वो इब्लीस जब देखा कि हाथ मार करके इनका अंदर तो पूरा खोखला है, तो उस मुजस्मे के अंदर घुस गया और पीछे से निकल आया और अपनी जमात मलाइका से कहने लगा ये बताओ ये खोखला पैदा किया गया है, अब मुझे बताओ अगर इसे तुमसे अफजल बनाया गया तो तुम क्या करोगे। फरिश्तों से कहता है ये जो बनाया गया है इस मखलूक को, अगर इसको फजीलत दी गई तुम पर तो तुम क्या करोगे। तो फरिश्तों ने कहा हम तो अपने मालिक का फरमान मानेंगे, उसके हुक्म की इताअत करेंगे। इबलीस मलऊन ने अपने दिल में कहा अगर इसे मुझसे अफजल बनाया गया मैं तो इसकी इत्तेबा नहीं करूंगा, मैं इसकी ताबेदारी नहीं करूंगा। वहीं से इसका ज़हन खराब हुआ, तकब्बुर तो भर गया था कि मैं तो सबसे आला हूँ, अल्लाह ने बादशाहत भी दे दी दुनिया की, आसमानी दुनिया की, फरिश्तों का सरदार बना दिया, जन्नत का खजांची बना दिया, बहुत सारा मनसब उसके पास, तकब्बुर में भरा हुआ था और कहने लगा ये तो खोखला आदमी है, अगर इसको हमसे अफजल बनाया गया तो मैं इसकी ताबेदारी नहीं करूंगा। फिर उसने क्या किया, मारे तकब्बुर में अपनी थूक को जमा करके इबलीस ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मकाम नाफ पर डाल दिया, जहां हमारी नाफ है ना, उस वक्त नाफ नहीं बनाया था अल्लाह ताला ने, बिल्कुल पेट जिस तरह से मतलब प्लेन है वैसे वो था, मुकामे नाफ पर डाल दिया थूक। उस वक्त नाफ नहीं थी, अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को फरमाया कि इस थूक को कुरेद करके निकाल दो, नाफ की गहराई हजरत जिब्रील के मकामे नाफे आदम से की मिट्टी कुरेदने की वजह से है, फिर उस कुरेदी हुई मिट्टी से कुत्ते को पैदा किया गया। ये सारी बातें तफसीर रूहुल बयान में साहिब रूहुल बयान में अल्लामा इस्माइल हक्की रहमान ने लिखा हुआ है कि नाफ जो है ना जो इबलीस ने थूक जमा करके वहां डाला था, तो अल्लाह ने कहा कि इबलीस का थूक है, उसको निकाल करके उसको उससे कुत्ता बनाया गया और फिर वो जो है ना मकामी नाफ बन गया। इस तरीके से तो ये मामला पेश आया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के दिन असर के बाद पैदा किया गया। हदीस शरीफ में है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख जबानों का इल्म अल्लाह ने अता फरमाया था। कितनी जबानें अल्लाह ने दी थी, 7 लाख जबानें अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाई थी। तो ये मुख्तसर एक तारुफ था हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का, चूंकि अब जो है ना हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की मालूमात होना भी ज़रूरी है, इसके बाद कई आयतें आगे तक जो है ना इनका तस्करा होगा और उसके बाद फिर जो अल्लाह ने इन्हें इल्म दिया था उसका तस्करा होगा, बहुत सारी मालूमात इस ज़िम्न में आगे आएंगी। अब वक्त तो पूरा हो गया है,
हदीस पाक का दर्स भी करना है, तो आज हम इसी एक आयत पर इत्तेफाक करते हैं। इंशाल्लाह आइंदा दर्स में फिर अल्लाह ने अगर ज़िंदगी दी तो आइंदा दर्स नंबर 31 से भी बहुत सारी इंशाल्लाह अहम मालूमात इस ताल्लुक से है वो इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। अल्लाह ताला बस हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कुरान अज़ीम का दर्स हासिल करने का शौक़ नसीब फरमाएँ।